किच केक उलिया भी लगा बेचारे का, माखन के जैसा खा रहे थे। कृष्ण का रैया जैसा ना, मजा आ रहा है दोनों को देख के। खाते खाते बड़ा मजा आ रहा है। ये बिटू रहती रे, ये बिटू रहती रहती। वो मजा आ रहा है ना देख के। काट कहीं और रहा है, खा कहीं और रहा है। हाँ हटाओ, हमें चाकू की जरूरत नहीं है। बुटू रुक रे, ए बुटू रुक जो, रुक जो, रुक जो, बाबू का है। मम्मी कहाँ है? मम्मी कहाँ है? हाँ मम्मी कहाँ है? हाँ हाँ, अरे एकदम हीरो मेरा बेटा दिख रहा है। हाँ हाँ हाँ, बुटू रुक ना, बुटू रुक बेटा रुक, इसका खाने में मजा आ रहा है। हाँ रुक जा, रुक जा, तो रुक जा रही है, उसको खाने दे। खुद ही खाएगा। बेटा रुको ना रे बेटा, उसको खान दे थोड़ा, खान दे, दोनों को मजा आ रहा। रुक जाओ थोड़ा, उसको भी खाने दे। हाँ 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 हाँ, बुटवा रुक जो, ऐसे नहीं ऐसे खाते हैं, रुक जो थोड़ा, उसको खाने दे। खाने दो ना, खाने दो, उसका मन कर गया है। वो मालूम है, लेकिन थोड़ा रुक जाना, मजा आ रहा है देख के इसका। ये क्या है? ये गंदी बात है ना, ये गंदी बात है ना। रुक रे थोड़ा, देखे ना रहने नहीं दीजिए, थोड़ा हाथ हटा, थोड़ा सा चीज़ें खाने। हाँ हाँ